हेलो गाइस। आज सुबह सुबह इस नन्हे से प्यारे से चिड़िया को हमने पकड़ा और ये तभी उड़ नहीं पा रही थी ठंडा की वजह से। और अभी इसको रिहा करने जा रहे हैं हम। और ये अभी पूरा फड़फड़ा रही है अंदर से। ये तभी सुबह का समय उड़ नहीं पा रही थी और अब इसको रिहा करेंगे और कहेंगे जा सिमरन जा, जी ले अपनी ज़िंदगी। ये लोग बहुत तेज भागता है लोग। इसको अभी छोड़ते हैं। अरे कैसे पकड़ें यार, पंख सब तो खराब नहीं हो जाएगा ना इसका। इसको छोड़ रहे हैं। 1 2 3 गो। और दौड़ के पार हो गया बहुत दूर। बहुत दूर चले गया वो चिड़िया। जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी। हाय हाय, इतना सुकून।